पास आ चुकी है एक न्यू बुलेट, नहीं थी सेकेंड हैंड पुराने मॉडल, जिसके इंजन आप देख सकते हैं। इस तरह हम लोग खोले हैं अभी। बहुत पुराने मॉडल बुलेट है, जिसका यहाँ पे सेल्फ मोटर की तरह दी गई है। और इसका जो इंजन सीज हो गई तो हम लोग यहाँ पे हेड का काम करेंगे। फुल इंजन इसका तो फुल इंजन बांधने जाएगा। और देख सकते हैं गाड़ी का जो पूरा फुल खोल चुकी है। गाड़ी पूरा अच्छी से रखी गई थी। और इसका गिरा क्रैंक पिस्टन है, ये पिस्टन भी अभी इसका खोल के हम लोग अभी दिए हैं। और मैग्नेट देख सकते हैं, इस तरह मैग्नेट है। बुलेट का भी हम लोग के पास अभी काम चल रहा है, तो आप भी काम करवा सकते हैं बुलेट का भी। चलिए कोई बात नहीं।